अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, टेस्टर पे मल्टी रेफ्रिजरेटर डिटेक्टर टेस्टर पे मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि जो हमारे होते हैं सेंसर, कॉइल सेंसर और रूम सेंसर, इसको चेक करने का तरीका बताऊंगा। तो लिहाजा ये मैंने दो ले लिए हैं, एक है रूम सेंसर और एक है कॉइल सेंसर। तो सबसे पहले हमने इस पोर्ट पे ये लिखा हुआ है टेम्परेचर सेंसर, इस पर टेम्परेचर सेंसर को लगाते हैं। ये देखें, जैक लगा लिया। ये रूम सेंसर, इसको टेम्परेचर सेंसर बोलते हैं। वो कॉइल सेंसर जो होता है वो कूल सेंसर होता है। तो लिहाजा इधर आएंगे, आके हम देखेंगे कि हमारा ऑप्शन किधर है, टेम्परेचर सेंसर वाला। ये आ गया है। अभी हम टेस्ट के बटन को दबाएंगे तो ये टेस्ट करना शुरू कर देगा। ये अभी आ रहा है 6510 ओम्स, यानी कि 6.5 के बोल रहा है। ये जब इसको हम गर्म करेंगे ये वैल्यू अपनी चेंज करेगा। देखिए, थोड़ा हीट देंगे, ये देखिए कम कर रहा है। जब इसको ठंडा करेंगे तो ये अपनी वैल्यू बढ़ाएगा। तो लिहाजा अभी इसको स्टॉप करते हैं, गो बैक पे जाते हैं, इसको निकालते हैं। अभी कॉइल सेंसर लगाते हैं। तो कॉइल सेंसर भी उसी तरह लगाना है। देखें, इसको जैक लगा दिया, ये कॉइल सेंसर है। अभी फिर सेंसर पे क्लिक करेंगे, टेस्ट के को दबाएंगे। ये देखें, ये भी बताएगा ये 6.6 के बोल रहा है। इसको अब देखते हैं गर्म करके। ये गर्म करने से बढ़ेगा, ठंडा करने से कम होगा। ये देखें सर, ये भी हीट देने से ये भी नीचे आ रहा है, इसकी वैल्यू भी नीचे आ रही है। ये वैल्यू नीचे आएगी, ये भी ठंडा होने पे ये वैल्यू ऊपर जाएगी। लिहाजा ये थी हमारी वीडियो इस पे टेस्ट करने की। अब इसको स्टॉप करेंगे, बैक जाएंगे और इसको निकाल लेंगे। लिहाजा वीडियो को ज़्यादा शेयर लाइक करें। जो नए दोस्त हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। ये आज मैंने आप लोगों को कंप्रेसर और सेंसर चेक करने का तरीका बताया है। बाकी भी इंशाल्लाह वीडियो बना के लगाऊंगा। वीडियो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स भी किया करें।